आज एक खतरनाक वाली वीडियो बनाऊंगा और उसको रात को 10 बजे सोने से पहले अपलोड कर दूंगा। अच्छा। और सुबह उस वीडियो पे 50 मिलियन व्यूज आ जाएंगे। मुंबई से पौन पे पौन नेहा कक्कर, टोनी कक्कर और फिल्म इंडस्ट्री के बड़े बड़े एक्टर। फिर तो कितना मजा आता।